अगर आपको जेट्स पसंद है तो ये जरूर सुनो। यूरोफाइटर टाइफून के 5 धमाकेदार राज। तैयार? चलें। फैक्ट 1, ट्विन इंजन पावर, आफ्टरबर्नर के साथ गर्जना, टॉप स्पीड, मार्क 2+। फैक्ट 2, सुपर मैन्यूवेरेबल, रिलैक्स्ड स्टेबिलिटी डिजाइन, फ्लाई बाय वायर कंट्रोल। फैक्ट 3, किलर सिचुएशनल अवेयरनेस, एडवांस्ड एसर रडार, सेंसर फ्यूजन, सब एक साथ। फैक्ट 4, एयर सुपीरियोरिटी का उस्ताद और प्रिसीजन स्ट्राइक में भी घातक। फैक्ट 5, यूरोपीय कंसोर्टियम का कमाल, यूके, जर्मनी, इटली, स्पेन, सच्ची मल्टीनेशनल इंजीनियरिंग। यही थे 5 फैक्ट्स टाइफून 30 सेकंड में। और भी एरो जेम्स के लिए फॉलो करो बीस्ट ऑफ द स्काईज। चलो उड़ें, शेयर करो।